गाइस वेलकम बैक टू माय वीडियो। सो मैं बनाने जा रही हूँ साग। पहले हम साग को उबाल लेंगे और फिर उसके बाद मैं मिक्सी में पीस लेंगे। बेसन लेंगे, 2 चम्मच बेसन लिया है, बड़े चम्मच जो होता है उसे फिर पानी में जो साग का पानी उसमें भून लेंगे। फिर सीटी लगा देंगे, 2 सीटी लगाई है। फिर उसके बाद में साग रेडी हो गया था। फिर उसके बाद में हमने छोंक रेडी किया है, जैसे प्याज और टमाटर लहसुन, उसको हमने पीस लिया। फिर ऑयल लिया है, ऑयल में डाला है धनिया जीरा और फिर उसके बाद में हींग डाला है। पहले हींग डाल दिया, फिर ये डाल दिया। फिर उसके बाद में हमने डाला है जो प्याज टमाटर लहसुन का वो पेस्ट रेडी कर रखा था वो डाल दिया। थोड़ी देर पकाया, नमक डाला, फिर साग बन के रेडी है।